आज एक कस्टमर की कंप्लेन थी। कस्टमर का कहना था कि एसी के आउटडोर में बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है और इस एसी को पूरा 1 महीना भी नहीं हुआ। वहाँ जाकर देखा तो आउटडोर यूनिट में बहुत ही भयानक आवाज़ आ रही थी। फिर अच्छी तरह से आउटडोर यूनिट को चेक करके सही करते हैं और इंडोर यूनिट के फिल्टर साफ किए और एसी अच्छी तरह वर्क करने लगती है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। अगर कोई सजेशन हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं।